मॉनसून सीज़न मेरा फेवरेट है और आजकल हर जगह बारिश हो रही है जिसकी वजह से हम सबके गले ख़राब हैं। तो चलिए आज साथ में मिलके काढ़ा बनाते हैं। सबसे पहले पैन में पानी डालकर इसमें तुलसी लीव्स ऐड करें। अब इसमें डालेंगे ग्रेटेड जिंजर और सिनेमन स्टिक। फिर इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती डालें और इसे 10 मिनट तक बॉईल होने दें। कुछ सेकंड्स के लिए इसे रेस्ट करने दें और फिर सर्व करें। एंड लास्टली इसमें 1 चम्मच शहद डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें एंड यू आर गुड टू गो। काढ़ा हो गया रेडी। इसे धीरे धीरे सिप करके पिएं।